So good morning people, welcome to day 74th of me being in Germany and अभी उठ गया था मैं, घर में भी बात करा वीडियो कॉल में। 9:57 AM हो रहा है। आज सैटरडे है, छुट्टी है एंड टुडे इट इज़ 17th of January। आज 17 जनवरी हो चुका है। तो बहुत भयंकर नींद आ रही थी, सो गया था, मस्त उठा तो 7 साढ़े 7 तक, मतलब ऐसा लगभग नींद खुली थी। तब से फिर घर में बात इधर उधर, थोड़ा बहुत फ़ोन, लोगों को रिप्लाई, ये सब कर रहा था मैं। तो अभी बेड में था, मैंने सोचा चले यार कि जब तक बेड में हूँ, अब दीपक भी उठ गया है, चाय बनाएंगे, अभी हम चाय वगैरह पियेंगे। तो ठीक है, आज सच कोई पर्टिकुलर प्लान तो नहीं है, बट ये है कि मुझे कपड़े वॉश करने जाना है। तो लड़के के वो रुक जाओ, अब कपड़े लेके, ऑलरेडी कुछ कपड़े हैं उधर एंड हाँ यही है। तो खाना खाएंगे, लंच करने के बाद जाएंगे, मतलब ब्रंच करेंगे। अभी तो चाय ब्रेड वगैरह कुछ खा लेंगे, फिर ब्रंच करेंगे। सब्जी है, सोच रहा चावल दाल बना लेंगे, फिर जाएंगे हम। तो उपसी, व्हाट वाज दैट? हाँ, तो ठीक है। अभी बाहर वैसे ही क्लाउडी ही हो रहा है, धूप निकली नहीं है अभी भी एंड वही माइनस में ही रहते हैं टेम्परेचर। तो एनीवेज करते हैं आज डे 74th ऑफ मी बीइंग इन जर्मनी, इस डे की शुरुआत। तो ठीक है, मिलते हैं आपसे जल्दी। तो भाई वेलकम बैक। ये चक्कर इधर करो, एक गिरा इसलिए रखा है क्योंकि अभी जस्ट डस्टबिन था, उससे पूरा वॉश करा और अब जाके ये नीचे का थोड़ा सा, वैसे तो साफ़ है बट ये दिख रहा है जो थोड़ा सा अगर निशान सा पड़ जाता है पानी लग के, इसे साफ़ करूँगा, शीशा थोड़ा साफ़ करूँगा। साफ़ है बट फिर भी एक बार वो करके मार के वो करना पड़ेगा। जैसे ये है हमारे पास मोल रिफ्रेश एंड क्लीन पावर VC जेल V। सो इसको इसमें यूज़ करेंगे और करेंगे सफाई। तो इसको रखते हैं अभी बाहर, हम करेंगे कपड़े से, टडा कपड़ा वो है तो, और ब्रश वो है तो इसे भी थोड़ा साफ़ कर देंगे। तो ये हल्का हल्का हरा सा लग रहा हो, इसमें वीडियो में शायद येलोइश सा लग रहा है। ये इसका ये ग्रीन सा निकलता है इसमें से, जो क्रीम है ना, इसका जो लिक्विड है तो वो होता है। तो चलो करते सफाई, मिलते हैं सामान में। सो भाई दिन के बज गए हैं 13:56, मतलब 2 बजने के लिए 4 मिनट बचा है और हमने बना लिया है लंच। सफाई सब्जी हो चुका है। ये है चावल, बासमती चावल मस्त हो रखे हैं। ये है दाल, कौन सी है, मिक्स्ड है ये कि पीली? मिक्स्ड है। और ये है कल की सब्जी। खाते हैं लंच। तो भाई दोस्तों हम आ रखे वॉशिंग, कपड़े धुलने के लिए। दीपक 3 यूरो पे करा इसने, 2.80 3 यूरो के लगभग पे करके। तब ये पहले तो इसमें पहले है कि भाई ये स्कैन करना पड़ता है। ये स्कैन करो, आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा फ़ोन पर। फ़ोन में ऐप डाउनलोड करो, फिर यहाँ पर इसको स्कैन करो, जो ये वाला है इसको यहाँ पर स्कैन करेंगे पेमेंट के लिए। उसमें ऑप्शन आएगा कि आपको इन तीनों में से कौन सा यूज़ करना है, ये मशीन में से। फिर उस तब जाके आपको फिर उसमें ऐड करना है कि भाई पेमेंट सिस्टम आपको कैसे करना है ना। तो फिर कार्ड से करना है, किससे करना है, ब्ला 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 ब्ला। तो वो सारा हर चीज़ करा, कब से हम 15 मिनट से हम यहीं पर ही है। डाल दिया? अच्छा ठीक है सर, डिजिटल वाला वॉश मीट तो चलेगा। इसे लगा दे, इसे घुमा दे, कितना चाहिए, क्या है, फाइन वॉश है। तो कपड़े कैसे, रफ वाले हैं कि कैसे वाले हैं? जीन्स भी है सारे, जीन्स सभी है, कोई सा भी लगा दे, बम वाले लगा दे। जब तक वहाँ पर तो मैं ये लगाया फ्लिगलाइश, मतलब हल्का सा वो करे, केयर वाला। फाइन वॉश मतलब बहुत हल्का वाला है ना। ओवरहेम्डन मतलब ऊपर वाले, ये सब चीज़ें अलग अलग चीज़ें हैं। जो भी जैसे भी करने कर दे इसे, है ना। इसे घुमा दे बस, या वो उसमें वो भी है, ये हो जाएगा, बस हो जाएगा शुरू। फाइन वॉश ठीक है। फाइन में मतलब जीन्स भी है, वैसे तो कर दे, इतना गंदा तो है नहीं कि गंदा है नहीं, तो फाइन वॉश में कर सकते हैं हम। ना कोई नहीं, ये फ्लेवरिश चाहिए। कर दे, घुमा दे उसे, हाँ कर दे। फाइन वॉश में आ गया, हाँ अब आ गया फ्लेगलाइज्ड, तो हल्का ही रहेगा।
अभी शुरू कब होगा, मेन क्वेश्चन तो ये है। ये भी देखते हैं। तो चलो गाइस, लगा तो दिया है, अब ये शुरू होगा, अपना काम करेगा। तो यहाँ पर ऐसा है, और मतलब इजी है, बट ये है कि हाँ, एवरी टाइम यू वॉश यू नीड टू पे 2.80 यूरोज़, तब जाके तुम इसे वॉश करो। और फिर इस वाले वो 2 वॉश करने के लिए है, ये सुखाने के लिए। यहाँ पर भी है, इस बिल्डिंग के उस तरफ भी दूसरा वाला पार्ट भी है जहाँ पर आप कपड़े धुल सकते हैं। एंड सुखाने के लिए आपको यहीं पर ही सुखाना पड़ता है, आप कहीं कमरे में जा नहीं सकते, मतलब ले आ सकते हैं ऑब्वियसली, बट ये कि कहीं अलग से बाहर कहीं सुखा नहीं सकते। तो स्टैंड यहाँ लगा दो, इसमें सुखा दो और छोड़ दो, ठीक है। चलो, आज का ये इन्फॉर्मेशन था। सो गाइस, ये 2 थैली भर के बॉटल्स वगैरह, पानी के बॉटल्स, बियर कैंस, ये सब के बॉटल्स हैं। तो इनको, एंड इसमें कपड़ा है, बैग में कपड़ा है, और साथ साथ में और क्या कहते हैं, वहाँ पर ऑलरेडी जैकेट्स वगैरह और ये सब बैग्स, कुछ नए बैग्स लेते मैंने सेकेंड हैंड शॉप से, वो भी रखा है वहाँ पर। तो उनको सबको वॉश करना है। तो पहले इसको फॉन्ड ऑटोमेट में डालूंगा। इसके पैसे कितने मिलेंगे देखते हैं जाके। या सो गाइस, दीज आर द बॉटल्स, और ये है फॉन्ड ऑटोमेट। फिर यहाँ पर डालते हैं बॉटल्स, और फिर यहाँ से रिसिप्ट हमें बस आइन तक इसमें डालना है। और फिर चलो डालते, ये सारा चीज़ है तो डालते, मिलते हैं आपसे बाद में। तो भाई गाइस, ये देखो पूरी, मतलब जो फॉग है ना, फॉग वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि यू कैन एक्चुअली फील इट, अपनी शक्ल में फील कर सकते हो। और ये देखो पूरा गीला हो रखा है, पूरा गीला, बारिश भी नहीं हो रही है, ये वैसा वाला है। तो उपसी गड्डी आ रही है, बहुत जल्दी मुड़ना पड़ेगा। इसमें जाती है कार्स वगैरह। तो ये है कि बारिश नहीं हो रही है, बट इतना डेंस फॉग है कि वो पूरा तुम्हें ना फेस में पता चल रहा है, कि वो लग रहा है फेस में। आज सैटरडे है तो सब चीज़ ओपन है ना, बहुत सारी चीज़ें, मतलब पार्टी वाले जगह ओपन पड़ रखे। कपड़े वॉश कर लिए, पढ़ाई कर रहा था यार, जो क्या तो कैंडिसम प्रोफूम का हमें क्या तो लैपटॉप मिल रखा है, तो उसमें दोस्तों के साथ पढ़ाई करा, देखा कि कैसे खुलता है ओपन करके, मतलब बहुत सारी चीज़ें सीखे। तो अभी वो है कि हमें बस ट्राई करते जाना है। तो एनीवेज, ठंडा हो रहा है, हाथ को मैं वापस ग्लव्स पहनता हूँ, और मिलते हैं आपसे घर पर। चाओ। सो हे गाइस, वेलकम बैक। मैं घर आ गया था, एंड फिर तो आज का बेसिकली वहाँ पर जब मैं एक सेकंड आपको भी दिखाता हूँ कितना वो आया था। तो ये है 1 euro 75 सेंट 76 सेंट्स, एंड इसमें है 6.75 एंड इसमें 0.75, तो 6 ऑलमोस्ट 7 8 8.5 9 लगभग 8.5-9 यूरो हमारा टोटल। जो मैंने आपको जब मैं कर रहा था, मैं रील का वो भी डाल दूंगा, जब मैं कर रहा था तो दोस्त है, क्या नाम है, मालूम ही, उसके पास भी कुछ लेयर फ्लैश थे, तो उसने लगे तो साथ में ही कर दे, कोई दिक्कत नहीं करके, है ना। फिर बाद में कभी कुछ बार कुछ खरीदना होगा तो हम साथ में खरीद देंगे, तो फिर हमने साथ में करा। तो टोटल जो है लगभग 8.5-9 यूरो हमें जो लेयर फ्लैश बोलते तो एम्प्टी बॉटल्स के साथ हमें मिला। तो ये यहाँ की अच्छी चीज़ है कि भाई, क्योंकि और ये कुछ अलग से पैसे नहीं मिल रही है, आपके ही पैसे। जब आप खरीदते हो तो जैसे पर बॉटल जैसे 20 सेंट्स मिल रहा है, 25 सेंट्स मिल रहा है, 30 सेंट्स मिल रहा है, अलग अलग सबके उसमें अलग अलग है ना। तो जितना है वो आपके पैसे से कट रहा है, जब आप वापस करोगे तो आपको वो वापस मिल रहा है। तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव है जर्मन्स का, एंड ये इसका ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, ज़्यादा 3-4 महीने हुए होंगे, उससे पहले नहीं था ऐसा। ढक्कन एज इन ये था, बट ढक्कन वाला चीज़ अलग था। जैसे मैंने आपको बताया था, एक मैंने रील दिखाया था जिसमें कि ढक्कन जो है ये कनेक्टेड रहता है। ये वाला चीज़ कुछ 3-4 महीने पहले ही शुरू हुआ, वरना पहले भी ऐसा था कि ढक्कन अलग होता था। बट जो रिफंड वाला है कि रिसाइकलिंग वाला है, ये तो पहले से था। तो यस, फिर हमने थोड़ा पढ़ाई करा, खाया पिया चीज़ें, फिर अभी क्या तो रोटी बन गया है, दीपक ने बना दिया है, दाल हमारा सुबह का था ऑलरेडी। तो बस यही है कि आ गए हैं टाइम, अभी 8:30 के आसपास हो रहा है, एंड फिर बस खाना खाएंगे, डिनर फिनिश करेंगे, एंड प्रोबेबली कल तो संडे है, आज सैटरडे है, तो
लेट्स सी, मतलब आराम से भी सोऊंगा तो कोई दिक्कत नहीं, सुबह आराम से उठूंगा फिर मैं, है ना। कल भी फिर थोड़ा पढ़ाई है, कपड़े वॉश कर दिए थे, ये कपड़े है ना, ये सारा चीज़ इसमें लेके आया था मैंने, छोड़ दिया इन्हें ताकि इनमें थोड़ा सा वो हो जाए, क्या बोलते हैं, हवा लग जाए। ये कपड़े थे, ये मफलर्स वगैरह जो मैंने आपको दिखा था सेकंड हैंड शॉप से लिया था, ये बैग्स वगैरह लिए मैंने, ये लिया, एक बैग उधर भी है, वो सब भी लिया। तो ये है कि सेकंड हैंड शॉप से काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाता है। एनीवेज, इस डे 74 राइट, डे 74 के व्लॉग को मैं यहीं पर ही फिनिश करूँगा। तो अरे एक और चीज़ मैं बताना भूल गया, तो आज की कल या आज में ही मैंने अपना इंस्टाग्राम एंड यूट्यूब आईडी चेंज करा है, डू नाइट इन जर्मनी, बिकॉज़ अब ट्रैवलिंग फ्रीक जो था वो इतना ट्रैवल नहीं कर रहा है। तो मैंने सोचा कि अब जब मैं जर्मनी में हूँ, यहाँ के बारे में दिखा रहा हूँ, इतना ट्रैवल करना मिल नहीं रहा है क्योंकि पढ़ाई चल रहा है, जॉब चल रहा है, तो इतना नहीं हो पा रहा ट्रैवल करना। तो मैंने अपना नाम आईडी बेसिकली चेंज करके डू नाइट इन जर्मनी कर दिया है। आपको कैसा लगा ये चीज़ मुझे ज़रूर से बताना कमेंट सेक्शन में अगर आप देख रहे हैं। तो बाकी मिलते हैं। दिस इज इरशाद अली फ्रॉम देहरादून इंडिया हियर इन जर्मनी, साइनिंग ऑफ एज इन डे 74 का। मिलेंगे हम कल डे 75 में, दैट इज संडे। एंड सो या, गुड नाइट, चाओ।